हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बिंदास तड़का। आज मैं आपको अदरक और शहद से बनने वाला बहुत ही गुणकारी और लाभकारी काढ़ा बनाना बताऊंगी। तो फ्रेंड, मैंने ले लिया है 1.5 इंच अदरक। उसे मैंने ग्रेटर पर ग्रेट कर दिया है और उसके बाद इसके रस को छन्नी से बहुत अच्छे से मैंने छान लिया। ये देखिए, छानने के बाद ये बचा हुआ है जिसकी वीडियो मैं नहीं दिखा पा रही हूँ। फिर मैंने ले लिया है 1 चम्मच शुद्ध शहद, डाबर हनी है मेरा फ्रेंड। और शहद और अदरक के रस को मिलाकर मैंने एक अच्छा पेस्ट बना लिया है और इसे मैं गैस पर थोड़ा सा गर्म कर दूंगी। फ्रेंड, गर्म करने के बाद थोड़ा जैसा जब उसमें उबाल जैसा आने लगे तो उसे गैस से उतार दें और इसे रात में सोने से पहले पी के सोएं और इसके बाद पानी ना पिए। फ्रेंड, इससे पुरानी से पुरानी खांसी भी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और खांसी चाहे जितनी पुरानी हो, कफ वाली हो, सूखी हो, एकदम ठीक हो जाता है। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए, पीजिए और खांसी को दूर भगाइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।